यह जो आवाज आती है, यह जो आवाज आती है धुंध में, अकस्मात स्थगित हो गए किसी चंद्रोदय की आह सी। झंझावात के बाद वृक्षों पर बच गए पत्तों की कराह सी, किसी पात्र में उड़ेले जा रहे द्रव्य के फपने जैसी। मैं खोलता हूँ खिड़की कविता में और बहुत धीमे सुनाई देता है किसी भुला दिए गए देवता का सिसकना। किसी खंडर हुए मंदिर में ये जो आवाज आती है, किसी अनाम नदी की गहराई में बसी हरितिमा एक स्वर बनकर तैरती है हवा में। किसी पर्वत की खोह में पड़ी साधु अस्थियां खड़खड़ाती हैं। ये जो आवाज आती है, कोई क्यों बुलाता होगा मुझे? किसे पता है कि मैं आवाज सुन रहा हूँ? किसकी आवाज है जो मुझे किसी सुबह की धुंध की तरह घेर रही है? ये जो आवाज आती है और कहीं नहीं जाती।